नमस्कार, एमवी हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। आज भारत के कई हिस्सों में मौसम बदलने एवं बारिश होने के कारण कई बीमारियों ने दस्तक दे दी है। जब बारिश एक दो सीजन ना हो और उसके बाद बारिश हो तो कई तरह के वायरस उत्पन्न हो जाते हैं, जिसके चलते तरह तरह की बीमारियां लग जाती हैं। पहले हर साल बारिश हुआ करती थी, लेकिन पिछले कई दशकों से हर साल बारिश होती नहीं है या कम होती है। फिर अगले साल बारिश होती है और अपने साथ कई तरह की बीमारियां लाती है। इस साल भी ऐसा हुआ है। पिछले साल भारत के कई हिस्सों में बारिश नहीं हुई थी या फिर कम हुई थी। इस बार बारिश अधिक हुई है या फिर कुछ क्षेत्रों में ज्यादा हुई है। इस बारिश में बीमारियों की संख्या कुछ ज्यादा ही हो गई है, जिसमें बुखार का प्रकोप सबसे ज्यादा देखा गया है। भारत के कई हिस्सों में लोग बुखार से परेशान हैं। बुखार आना कई बीमारियों का लक्षण हो सकता है। जब भी आपको हल्का या तेज बुखार आए तो अस्पताल जरूर जाएं और इसकी जांच जरूर कराएं। इसको नजरअंदाज करना आपकी जान के लिए खतरा हो सकता है। अगर किसी को भी बुखार है तो आप खुद तय ना करें कि उसे कौन सी बीमारी है। तुरंत डॉक्टर से मिलें। अगर ये बुखार है तो डेंगू हो सकता है, चिकनगुनिया हो सकता है और वायरल फीवर भी हो सकता है, और भी कारण हो सकता है। तो आइए आपको बता दें कि तेज बुखार के चलते ऐसे कौन से लक्षण हैं जो बीमारियों को बताते हैं। किसी को अगर बुखार है तो कौन सी बीमारी होने का खतरा है और किन किन बातों का विशेष ध्यान देना चाहिए, ये सब कुछ इस वीडियो के जरिए हम आपको बताएंगे। डेंगू। बुखार आने पे सबसे पहले हमारे दिमाग में डर आता है कि कहीं रोगी को डेंगू तो नहीं है। यह रोग अचानक तेज बुखार के साथ शुरू होता है। साथ ही तेज सिर दर्द होता है। मांसपेशियों तथा जोड़ों में भयानक दर्द होता है, जिसके चलते ही इसे हड्डी तोड़ बुखार कहते हैं। इसके अलावा शरीर पर लाल चकत्ते भी बन जाते हैं, जो सबसे पहले पैरों पर, बाद में छाती पर और कभी कभी सारे शरीर पर फैल जाते हैं। कुछ मामलों में लक्षण हल्के होते हैं, जैसे चकत्ते न पड़ना, जिसके चलते इसे वायरल बुखार मान लिया जाता है। आयुर्वेद के अनुसार डेंगू का बुखार 6 दिन तक रहता है, जिससे प्लेटलेट की संख्या कम हो जाती है। एक डेंगू हेमरेज का बुखार भी होता है, जिसमें बुखार इतना तेज हो जाता है कि रक्तस्राव यानी ब्लीडिंग होने लगती है और यह खतरनाक होता है। इसलिए बुखार आते ही तुरंत डॉक्टर से मिलें और बुखार के दौरान पानी और अन्य तरल पदार्थों का सेवन, जैसे नारियल पानी का सेवन करते रहना चाहिए। अब बात आती है चिकनगुनिया की। चिकनगुनिया में सबसे पहला लक्षण है जोड़ों में दर्द। बुखार होने से पहले शरीर में तेज दर्द होता है, साथ ही जोड़ों में दर्द होता है। कई बार दर्द इतना गंभीर होता है कि मरीज का बिस्तर से उठना मुश्किल हो जाता है। 102 से 104 डिग्री का बुखार आता है, जो 1 हफ्ते तक रहता है। ठंड लगने के साथ बुखार आता है। चिकनगुनिया में बुखार के बाद 3 से 4 दिन के अंदर शरीर पर लाल चकत्ते पड़ जाते हैं। कई बार आंखें लाल हो जाती हैं और त्वचा पर खुश्की हो जाती है। बाकी का बुखार, तेज बुखार 104, 105, 106 डिग्री तक हो सकता है, जो कि इस वर्ष ही देखने को मिला है। ऐसी स्थिति में वो वायरल बुखार भी हो सकता है। ऐसी स्थिति में आप अपने डॉक्टर से जरूर मिलें। अगर बारिश के सीजन में बुखार आता है तो उसे किसी भी तरह नजरअंदाज न करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो वह खतरे की घंटी हो सकती है। कैसे भी करके आप डेंगू और चिकनगुनिया का जांच जरूर करा लें, ताकि कंफर्म हो जाए कि बुखार कैसा है। तो आइए आपको बता देते हैं कि अगर किसी को ऐसी स्थिति में बुखार है तो क्या करें। तेज बुखार के दौरान आप पट्टियां रखें। ठंडे पानी की पट्टियां हाथ, माथा पे रखते रहें, जिससे बुखार कम रहेगा। थर्मामीटर से बुखार बार बार चेक करते रहें। अधिक बुखार के दौरान किसी भी तरह की दवाई का सेवन न करने लगें। कोई भी दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर मिलें। बुखार को कम करने के लिए आप पट्टियों का सहारा जरूर लें। हमारे द्वारा दी गई जानकारी एक्सपर्ट्स के द्वारा दी गई जानकारी पर आधारित है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं।
दोस्तों, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। नमस्कार।